दोस्तों ये है बोया BY11 Pro माइक। ये मैंने परचेज किया है अमेजोन से सिर्फ 1500 रुपये के आसपास की प्राइस रेंज पर। आज हम करते हैं इसको अनबॉक्स और देखेंगे इसके खास फीचर्स, आखिर क्यों है ये 1500 रुपये का और इसमें प्रो मॉडल वाली क्या खास बात है। चलिए करते हैं इसको अनबॉक्स। नमस्कार, मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं गैजेटोलॉजी। तो ये है बोया BY11 Pro लेवलियर माइक्रोफोन। यहाँ पर मिलती है आपको बोया की ओरिजिनल सील। इस माइक को आप अपने स्मार्टफोन, टैबलेट, कंप्यूटर और कैमरा में चला पाएंगे। बॉक्स के लेफ्ट साइड और राइट साइड में मिलती है आपको बोया की ब्रांडिंग। इसके फीचर्स की तरफ नज़र डालें तो यहाँ पर मिलता है आपको हाई क्वालिटी कंडेंसर और ये है इसका -10 dB वाला फीचर। दोस्तों इस माइक को चलाने के लिए आपको ओपन कैमरा ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा, तभी ये माइक काम करेगा, अदरवाइज काम नहीं करेगा। और ये है इस प्रोडक्ट का वारंटी कार्ड। और ये है यूजर मैनुअल। यह माइक का पाउच। यहाँ पर भी आपको बोया की ब्रांडिंग मिलती है। माइक के ऊपर लगाने के लिए मिलता है आपको एक विंडशील्ड और इस जैक की हेल्प से आप इस माइक को अपने DSLR से कनेक्ट कर पाएंगे। दोस्तों ये है एक क्लिप, इसमें माइक को लगाया जाएगा। दोस्तों इस बटन को आप नीचे दबा देंगे तो इसका -10 dB ऑन हो जाएगा, जो कि नॉइस को कम करने में काफ़ी हेल्प करता है। यहाँ पर माइक को कैमरा और स्मार्टफोन पर शिफ्ट करने का बटन मिल जाता है। इसे जब आप ओपन करेंगे तो इसके अंदर एक प्लास्टिक का प्रोटेक्टर मिलेगा, जिसे आपको निकाल देना है। कुछ इस तरह से। इस विंडशील्ड को आपको केयरफुली लगा लेना है। और इस क्लिप को माइक के ऊपर कुछ इस तरह से लगा लें। और बस ये माइक पूरी तरह से रेडी हो गया है। दोस्तों ये आप जो वीडियो देख रहे हैं ये इसी माइक से रिकॉर्ड हो रही है और आप क्वालिटी देख सकते हैं किस तरह की क्वालिटी है। दोस्तों मेरे घर के आसपास काफ़ी ज़्यादा नॉइस है, कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, आसपास काफ़ी ज़्यादा हल्ला हो रहा है और यहाँ पर ये जो माइक है इसने काफ़ी ज़्यादा नॉइस को मेंटेन किया है। इसका जो खास -10 dB वाला जो फीचर है उसकी वजह से नॉइस बिल्कुल कम हो जाती है। दोस्तों बाकी आप मुझे बताइए आपकी क्या राय है इस बोया के माइक के बारे में। मुझे तो ये काफ़ी पसंद आया, इसका प्रो वेरिएंट। अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो आप इसे ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं। आपको ये तकरीबन 1500 रुपये के आसपास देखने को मिल जाता है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। तब तक मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।